वेलकम बैक गाइस टू माय चैनल aaruhikaashiyana। आज मैं फिर एक बार आई हूँ एक नया व्लॉग लेके और आप सबको ले जाऊंगी एक्सप्लोर करवाने लखनऊ का दूसरा सबसे चीप मार्केट जो है नखास मार्केट। तो चलिए मेरे साथ चलते हैं। चलिए गाइस, ये हम पहुंच गए हैं नखास मार्केट जो है लखनऊ की सबसे पुरानी मार्केट। यहाँ पर 1200 से भी ज़्यादा शॉप्स लगती हैं। यहाँ पर आपको कपड़ों से लेके इलेक्ट्रॉनिक, ज्वेलरी, होम डेकोर, पेट सभी चीज़ें मिल जाएंगी, वो भी सबसे चीप रेंज एंड बेस्ट क्वालिटी में। कपड़ों की और वैरायटीज़ की दुकानें नक्कास की इन गलियों में हैं। चलिए आइए इन्हें एक्सप्लोर करते हैं। यहाँ पर आपको बहुत ही अच्छे और सस्ते लहंगे मिल जाएंगे जो आप अपने बजट के अनुसार परचेज़ कर सकते। यहाँ गाइस आपको लहंगे 1000 से लेके 10,000 तक की रेंज में मिल जाएंगे, चाहे वो पार्टी वेयर हो या ब्राइडल वेयर। चलिए कुछ सूट्स के शॉप्स एक्सप्लोर करते हैं। यहाँ पर आपको सूट्स 300 से लेके 5000 तक की रेंज में आपको यहाँ मिल जाएंगी। यहाँ पर आपको बहुत अच्छे कलेक्शन ऑफ सूट्स मिल जाएंगे, चाहे वो घरारे हो, नॉर्मल सूट्स हो, पंजाबी सूट्स हो, डिज़ाइनर सूट्स हो, हर टाइप के सूट्स आपको यहाँ बहुत चीप प्राइस में मिल जाएंगे। लेना देना नहीं आ जाती दुकान पे।
सो गाइस, अब मैं आई हूँ नक्कास की बहुत ही फेमस चूड़ी मार्केट में। यहाँ पर आपको हर तरह की चूड़ियाँ अवेलेबल हो जाएंगी। डेली वेयर से लेके ब्राइडल वेयर तक आपको बहुत ही सस्ते दाम पर यहाँ पर चूड़ियाँ मिल जाएंगी। चूड़ियों के अलावा ये मार्केट आर्टिफिशियल ज्वेलरी के लिए भी बहुत ही ज़्यादा फेमस है। यहाँ पर आपको हर टाइप की ज्वेलरीज बहुत ही रीज़नेबल प्राइस पे मिल जाएंगी। 40 रुपए की, 150 की। अगर गाइस आपको अपनी कोई भी ड्रेस के साथ या लहंगे की मैचिंग ज्वेलरी चाहिए तो आपको यहाँ पर इजीली मिल जाएगी। ज्वेलरीज के अलावा भी गाइस आपको यहाँ हर टाइप के होम डेकोर या गिफ्ट आइटम बहुत ही सस्ते दाम पर मिल जाएंगे। वाह, ग्लास के आइटम कितने अच्छे हैं। ये कितना मजा आ रहा है। वाह, कांच की प्लेटें, मन कर रहा है एक दो नचा के मारूं। इस आदमी को पहचान लीजिए। अगर आप बिना पैसे दिए या चोरी से कोई भी कपड़े खरीदते हैं तो ये आपको बासे बात सोट देगा। ये बहुत बुरी तरीके से सोटता है। ये नकाबपोश सटूला है।
मुझे तो यहाँ कुछ मैयत के भी कपड़े लगे थे जो मैयत से चुराए हुए लगते हैं, इसलिए इन बातों का जरूर ध्यान रखें, कहीं आप मैयत के कपड़े न खरीद ले जाएं। नखास की पेट मार्केट बहुत ज़्यादा फेमस मार्केट है। यहाँ पर आपको हर टाइप के पेट्स बहुत इजीली और चीप रेंज में मिल जाएंगी। फॉर वॉचिंग माई व्लॉग। अब तक जितने लोगों ने मुझे सपोर्ट किया है उन सबको मेरी तरफ से तहे दिल से शुक्रिया। अगर आप ऐसे ही मुझे सपोर्ट करते रहेंगे तो आपके लिए मैं ऐसे नए नए ब्लॉग्स लाती रहूँगी। सो प्लीज़ सब्सक्राइब, लाइक, कमेंट।